अस्सलाम वालेकुम। एक खूबसूरत फल जिसके इस्तेमाल से लकोरिया जड़ से ख़त्म, वाइट डिस्चार्ज जड़ से ख़त्म, वो खूबसूरत फल कौन सा है? अनार। अनार के छिलके लें, उसको साए में खुश्क करें, साए में खुश्क करने के बाद उसका पाउडर कर लें। पाउडर करने के बाद आधा चम्मच निहार मुँह सुबह 7 रोज़ इस्तेमाल करने से लकोरिया जो एक बहुत बड़ी फ़ीमेल में मर्ज़ है उसका ये बहुत अच्छा इलाज है। अनार के छिलके लेकर साए में खुश्क करें, खुश्क करने के बाद उसका पाउडर करें। पाउडर करने के बाद उसका आधा चम्मच रोज़ाना सुबह निहार मुँह 7 रोज़ इस्तेमाल करने से जितना से बड़ा पुराने से पुराना लकोरिया भी हो तो वो ख़त्म हो जाता है। बहुत अच्छा नुस्खा है और मुजर्रब भी है और वेरीफाइड भी है। शुक्रिया।